देखिए दोस्तों, जब भी आप फ्रिज में गैस डालें तो उसके पहले उसका लीकेज चेक करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। और जब भी गैस डालें तो आपने जो बाहर का वातावरण है उसके टेम्परेचर के हिसाब से यहाँ पर गैस डालना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर 150 प्लस 160 पीएसआई का प्रेशर डाल दिया है। और देखिए जितनी भी हमारी यहाँ पर लाइनें हैं सक्शन आपने जो चार्जिंग लाइन है और जो भी लाइन है उन सभी लाइनों को यहाँ पर चेक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो लीकेज है मुझे यहाँ पर ये पीली वाली लाइन में मिला है फ्रेंड। तो इस तरीके से आप लीकेज को फाइंड कर सकते हो फ्रेंड। हो सकता है अगर आपके फ्रीजर बॉक्स में या फिर कंडेंसर में लीकेज ना हो, लाइनों में फॉल्ट हो, तो आप इस तरह से लीकेज चेक करके गैस भर सकते हो। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस।